Good morning students, I am Sejal Ramaiya and today in this video we are going to learn the next poem, that is Six Honest Serving Men. Students, the topic given before this poem, that is lesson number 4, your own book of science, is activity oriented and we cannot perform activity here. So this lesson we will be learning after reopening of school. Now we will move further with our next lesson, that is Six Honest Serving Men. In this poem, poet talk about the refreshing curiosity of children. So let's start with our poem. Six Honest Serving Men. First of all, we will recite the poem. I keep six honest serving men. They taught me all I knew. Their names are what and why and when and how and where and who. I send them over land and sea. I send them east and west. But after they have worked for me, I give them all a rest. I let them rest from 9 till 5, for I am busy then, as well as breakfast, lunch and tea, for they are hungry men. But different folk have different views. I know a person small. She keeps 10 million serving men who get no rest at all. She sends them abroad on her own affairs. From the second she opens her eyes, 1 million house, 2 million wares and 7 million wives. It is written by Rudyard Kipling and it is very interesting poem because poet ne ise likha hai as a tribute to a child's curiosity. Matlab jo bacche hote hai unke andar bahut sari curiosity hoti hai, unke andar bahut sare questions aate hai. Aapne dekha hoga jo chote bacche hote hai wo bahut sare question poochte rehte hai और उनकी यही क्यूरियोसिटी होती है, जो ये क्वेश्चंस पूछते रहते हैं, यही क्यूरियोसिटी उन्हें बहुत कुछ सिखा देती है बचपन में और यही उन्हें बड़े होने के बाद काम आती है. ओके, सो दिस पोएम इज ट्रिब्यूट टू अ चाइल्ड्स क्यूरियोसिटी. सो लेट्स सी व्हाट पोएट वांट्स टू से इन द फर्स्ट स्टांजा. आई कीप सिक्स ऑनेस्ट सर्विंग मैन. दे टॉट मी ऑल आई न्यू. Their names are what and why and when and how and where and who. Means poet is saying he is having six servants and these servants are very honest and hardworking. And in this stanza, the poet personifies the question words what, why, when, how, where and who, as a six honest hardworking servants who help him to learn. मतलब जो ये six question words है, what, why, when, how, where and who, ये six question words इन्हें personify किया है as a human being. इन्हें ऐसे बताया गया है poem में जैसे वो human being है, इसलिए उन्हें कहा गया है six honest serving men. Okay, सर्विंग मैन मीन्स सर्वेंट्स और इन्हें बहुत ही ऑनेस्ट एंड हार्डवर्किंग सर्वेंट कहा गया है. और पोएट ये भी बता रहे हैं कि जो ये सिक्स ऑनेस्ट सर्विंग मैन है, इन्होंने उन्हें बहुत कुछ सिखाया है, बहुत सारी चीज़ें सीखने में उनकी हेल्प की है. ओके, आई सेंड देम ओवर लैंड एंड सी. आई सेंड देम ईस्ट एंड वेस्ट. But after they have worked for me, I give them all a rest. In second stanza, poet is saying that कि जो six honest serving men हैं, वो हर जगह जाते हैं और हर जगह से उनकी help करते हैं, हर जगह से उनके लिए information लाते हैं. See here, land and sea and east and west signifies places all over the world. मतलब
दुनिया में हर जगह जाते हैं, जो ये सिक्स ऑनेस्ट सर्विंग मैन हैं, तो वो दुनिया में हर जगह जाते हैं और वहाँ से उनकी मदद करते हैं। बट आफ्टर दे हैव वर्कड फॉर मी आई गिव देम ऑल रेस्ट। पोएट ये भी कह रहे हैं कि जो भी इन्फॉर्मेशन उन्होंने, जो भी नॉलेज गेन की है, जो भी इन्फॉर्मेशन उन्होंने अब तक सीखी है, वो इन सिक्स ऑनेस्ट सर्विंग मैन की वजह से सीखी है। और अब क्योंकि वो बड़े हो गए हैं, तो अब वो उन सिक्स सर्विंग मैन को, सिक्स ऑनेस्ट सर्विंग मैन हैं, उनको थोड़ा रेस्ट देंगे, उनको थोड़ा सा आराम देंगे। आई लेट देम रेस्ट फ्रॉम 9 till 5, फॉर आई एम बिजी देन, एज वेल एज ब्रेकफास्ट, लंच एंड टी, फॉर दे आर हंग्री मैन। अब यहाँ पर पोएट ये बताना चाह रहे हैं कि क्योंकि अब वो बड़े हो गए हैं, पहले जब छोटे थे तब उनसे बहुत ज़्यादा काम करवा लेते थे, जो सिक्स ऑनेस्ट सर्विंग मैन हैं उनसे वो बहुत ज़्यादा काम करवा लेते थे, बट लेकिन अब जो वो बड़े हो गए हैं, तो अब वो 9 to 5 जो वर्किंग आवर्स है, वो टाइम पर पोएट इतने बिजी हो जाते हैं कि ये टाइम पर वो सिक्स ऑनेस्ट सर्विंग मैन से काम नहीं ले पाते हैं। और ह्यूमरसली, मजाक में उन्होंने ये भी कहा है कि जैसे मैं ब्रेकफास्ट करता हूँ, लंच एंड टी लेता हूँ, वैसे ही मेरे जो सिक्स ऑनेस्ट सर्विंग मैन हैं उन्हें मैं आराम देता हूँ। अब इससे पोएट हमें क्या बताना चाह रहे हैं कि जैसे जैसे हम बड़े हो जाते हैं, वैसे वैसे हम सवाल भी कम करने लगते हैं। जो एडल्ट होते हैं वो सवाल कम पूछते हैं, क्योंकि वो बिज़ी हो जाते हैं उनके रूटीन वर्क में, उनको बहुत सारा काम होता है। और छोटे बच्चों की लर्निंग बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि वो बहुत ही सारे क्वेश्चंस पूछते हैं, लेकिन बड़े होने के बाद हम क्वेश्चन पूछना बंद कर देते हैं और हमारी लर्निंग भी थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे कम हो जाती है। ठीक है, इसलिए जो ग्रोन अप पीपल है वो बहुत ज़्यादा सवाल नहीं करते हैं, क्योंकि वो काम में बिज़ी हो जाते हैं, उसके वजह से उनकी लर्निंग भी थोड़ी कम हो जाती है। ओके, सो ही एक्चुअली मीन्स दैट एज वी ग्रो वी आस्क फ्यूअर क्वेश्चंस एंड वी गेट बिजी विथ आर रूटीन वर्क। ओके, बट डिफरेंट फोक हैव डिफरेंट व्यूज, दैट मीन्स अलग अलग लोगों के अलग अलग ओपिनियन होते हैं। आई नो अ पर्सन स्मॉल, मैं एक छोटे से पर्सन को जानता हूँ, शी कीप्स 10 million सर्विंग मैन हु गेट नो रेस्ट एट ऑल। द पोएट इज ट्राइंग टू टेल अस दैट आई नो अ स्मॉल किड, शी कीप्स 10 million सर्विंग मैन, मीन्स वो उसके पास 10 million सर्विंग मैन रखती है, मतलब वो इतने क्वेश्चंस पूछती है, इतना सारा काम देती है उन सर्विंग मैन को कि उन्हें बिल्कुल भी आराम नहीं मिलता। दैट मीन्स चिल्ड्रंस क्वेश्चन आर एंडलेस। शी सेंड्स एम एब्रॉड ऑन हर ओन अफेयर्स। सेंड्स एम का मतलब होता है सेंड्स देम। एब्रॉड ऑन हर ओन अफेयर्स मीन्स उनसे काम लेने के लिए, उनसे सर्विस लेने के लिए उनको हर जगह वो भेज देती है। फ्रॉम द सेकेंड शी ओपन हर आइज, 1 million हाउस, 2 million वेयर्स एंड 7 million वाइज। दिस मीन्स चिल्ड्रन आस्क मेनी क्वेश्चंस फ्रॉम द टाइम दे वेक अप टिल द टाइम दे स्लीप। इवन बिफोर वन क्वेश्चन इज आंसर्ड दे कम अप विथ मोर। सो ओवरऑल दिस पोएम इज ग्लोरिफिकेशन ऑफ आर चाइल्डहुड एंड द पोएट वॉन्ट्स टू से दैट वी शुड कीप ऑन क्वेश्चनिंग एंड नेवर लूज द चाइल्ड इन अस। ओके, सो आई होप यू अंडरस्टूड दिस पोएम। थैंक यू।